चलिए जानते हैं कौन सा कुत्ता कितनी देर में इंसान का खेल खत्म कर सकता है। अगर आप डॉग लवर हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। देसी डॉग्स की बात करें तो दिखने में आम जरूर हैं, लेकिन जब पकड़ते हैं तो इंसान कुछ ही मिनटों में हार मान लेता है। इसके बाद आता है जर्मन शेफर्ड, चालाक और तेज, जिसका हमला 4 मिनट में सामने वाले को बेबस कर देता है। डोबरमैन बेहद अलर्ट होता है, लेकिन गुस्से में आए तो शिकार 2 मिनट भी नहीं टिक पाता। रोटवीलर, इस नाम में ही ताकत छुपी है। ये इतने पावरफुल होते हैं कि इंसान को सिर्फ 1 मिनट में बेबस कर देते हैं। और पिटबुल, अगर इसने हमला कर दिया तो इंसान 30 सेकंड में ही आउट। आपको इन सब में सबसे खतरनाक डॉग कौन लगा? कमेंट